तो दोस्तों ये है फिलिप्स की हैंड मिक्सी जिससे जूस बनाते हैं। तो इसमें समस्या क्या है ये देखिए, इस तरह से इसमें आवाज आ रही है। तो चलो खोलते हैं इसको और देखते हैं कि इसमें इस तरह से आवाज क्यों आ रही है और उसे सही करते हैं। देखिए इस तरह के छोटे काम करने से भी काफी फायदा होता है और काफी अच्छे पैसे मिलते हैं और इनके जो पार्ट होते हैं वो काफी सस्ते भी होते हैं। तो चलो इसमें जो भी चीज खराब है उसे हम रिप्लेस करते हैं और इसे सही करते हैं। आप भी सीखिए, आपके भी बहुत काम आने वाला है। तो दोस्तों जैसा कि देखा कि हम इसे जब यूं चलाते हैं तो इस तरह से आवाज आती है, कभी आ रही है कभी नहीं आ रही है। तो ये समस्या होती है ये वाली शाफ्ट की। अगर ये शाफ्ट अंदर से खराब हो जाती है या इसके अंदर लगा हुआ जो बुश होता है वो खराब हो जाता है तो हमें ये पूरी की पूरी शाफ्ट जो है बदलनी पड़ती है, नई के नई लगानी पड़ती है। तो ये शाफ्ट आपको कहाँ मिलेगी? हमारी वेबसाइट पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखे हैं, यहाँ पे क्लिक करके आप ले सकते हैं। तो चलो मैं इस शाफ्ट को जो है निकाल लेता हूँ। ये पूरे बॉडी को निकालना है और फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे चेंज करेंगे। तो चलो मैं इसे खोल लेता हूँ। इसे खोलना भी बड़ा मुश्किल का काम है। इसके नीचे एक पेच दे रखा है स्टिकर के नीचे, ये देखिए यहाँ पे। ये मैंने निकाल लिया और इसे ऊपर खींचना होता है। ये यहाँ पे लॉक में फंसा हुआ होता है तो खींचने से निकल जाता है। उसके बाद में हमें ये स्विच निकालना है। ये स्विच निकालना बड़ा टेढ़ा काम है लेकिन निकल जाएगा, बड़े आराम से निकलेगा। ये देखिए ये निकल गया और वो स्विच अंदर चला गया। ये देखिए ये निकल गया। तो इस तरह से इसको पुश करके आराम से निकालना है। तो इसके अंदर देखिए एक पेच यहाँ लग रहा है, ये यहाँ पे एक पेच लग रहा है और एक ये वाला पेच। तो मशीन की मदद से नहीं निकला, हम इस लंबे वाले पेचकस से निकालते हैं। तो ये देखिए ये निकल गया और ये कवर भी निकल गया और ये देखिए ये यहाँ से इस तरह से निकल जाता है। तो ये वाली मशीन होती है इसके अंदर हैंड ग्राइंडर में और ये मोटर भी हमें मिल जाती है। अगर ये पूरा मोटर आर्मेचर खराब हो जाए, आर्मेचर सेट, तो ये भी हमें मिल जाता है। तो चलो मैं इससे पहले इस शाफ्ट को यहाँ से निकालता हूँ क्योंकि ये शाफ्ट खराब है तो यही हमें चेंज करना है। इसके लिए पहले ये आगे वाला जो हिस्सा है ये वाले हिस्से को हमें खोलना है। इसे खोलने से पहले इस ब्लेड को बाहर निकालना। तो इस ब्लेड को निकालने के लिए किसी प्लायर का या पेचकस का इस्तेमाल करें और इसे ऊपर उठाता हूँ और उसके बाद में इसे हम घुमा के निकाल लेते हैं। ये देखिए ये निकल रहा है आराम से। अगर ये जोर लग रहा है तो इसमें कपड़ा लगा के आराम से घुमा के निकालिए, निकल जाता है। ये निकल गया और अब हमारी मोटर पूरी की पूरी बाहर आ जाएगी। ये देखिए ये निकल गया। ये वॉशर जो है ध्यान रखना है कि ये आपको संभाल के रखना है, ये दूसरे रॉड में भी लगाना है और ये वाली रॉड हमें यहाँ से निकाल लेनी है। तो यहाँ पे ये 2 पेच लगे हुए हैं। ये देखिए ये 2 पेच निकाल दिए और ये रॉड हमारी अलग हो गई। और आपको बता दूं ये जो कपलर है ना ये भी खराब हो जाता है कई बार, तो नया कपलर भी चेंज कर सकते हैं। तो हमारे पास में ये ऑप्शन भी होता है। तो ये देखिए ये मैंने इसे खोल दिया है, ये निकल जाता है। तो इस तरह से हम ये कपलर भी निकाल सकते हैं। तो ये देखिए ये रॉड इसमें खराब हुई है तो इस रॉड के वजह से ये आवाज आ रही है। इसमें ये यहाँ पे लगा हुआ होता है देखिए बुश, और यहाँ पे भी होता है एक बुश अंदर की तरफ। आई होप आपको नजर आ रहा होगा। इधर अंदर की तरफ एक बुश लगा हुआ होता है और यहाँ पे एक बुश लगा हुआ। तो ये बुश खराब होने के बाद में ही आवाज आती है। तो ये वाला जो नीचे वाला बुश होता है इसके पास में ये लगा हुआ होता है। तो ये घिस गया है पूरी तरह से और ये देखिए ये शाफ्ट भी जो है कट गई है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो हमारा बुश है ना ये वाला, ये पूरी तरह से खराब हो। तो कहने का मतलब है कि ये वाली जो रॉड है हमारी बिल्कुल काम नहीं आई। ये देखिए यहाँ पे आवाज आ रही है। तो ये हमारे किसी काम का नहीं है, ये तो हम फेंक देंगे। लेकिन ये कपलर हमारे काम आने वाला है क्योंकि ये कपलर काफी स्ट्रॉन्ग है, कंपनी का कपलर है। तो यही कपलर हम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो ये देखिए ये है नई शाफ्ट। अब ये वाली शाफ्ट और ये शाफ्ट में जो है लंबाई का फर्क है, ये ज्यादा लंबी है और ये कम लंबी है। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अगर थोड़ी सी कम भी लंबी हो गई तो कोई नहीं, चलेगा काम। लेकिन इसमें ये वाला और ये वाला साइज में थोड़ा सा अंतर होता है लेकिन फिर भी ये काम कर जाता है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्योंकि ये वाली जो चीजें होती है कंफर्टेबल होती है और इसे जेनरिक चीजें बोलते हैं, जो कि हमारे रिपेयर करने के बाद में इसी तरह के आपको पार्ट मिलेंगे। कंपनी में तो कोई चीजें मिलती नहीं है। लोग बोलते हैं कंपनी में मिलती है लेकिन कई बार कंपनी में भी अवेलेबल नहीं होती। और इसका ये अलग है और इसका ये अलग है, तो इससे भी कोई नहीं फर्क पड़ेगा, लेकिन ये हमारा चल जाएगा। और ये देखिए इसमें भी ये कपलर लगा हुआ है, तो इस कपलर को हटा के हम ये ओरिजिनल वाला ही कपलर लगाएंगे क्योंकि ये थोड़ा सा ऐसा ही आता है, तो कस्टमर की शिकायत ना आए इसलिए हम यही लगा देंगे। चलो इसे मैं निकाल देता हूँ कपलर को। ये देखिए कपलर के नीचे वॉशर लगे हुए हैं और इसके नीचे भी वॉशर लगे हुए हैं। वॉशर लगे हुए होते हैं हर कपलर के नीचे, तो इसमें से हम 2 हटा देंगे। ये वाली जो चूड़ी होती है सबकी लगभग सेम होती है। तो ये कपलर हमने हटा दिया, अब यही कपलर हम इसमें लगे रहने देंगे। तो अब इसे हम इसके ऊपर लगा देंगे यहाँ पे। मुझे लगता है एक वॉशर ज्यादा हो गया तो मैं एक वॉशर निकाल लेता हूँ, क्योंकि ज्यादा वॉशर लगाएंगे तो हमारे चलने में भी प्रॉब्लम होने वाली। तो मैं एक वॉशर इसमें से कम कर देता हूँ। ये मैंने लगा दिया वापस। अब ठीक है। इसमें जो है वो थोड़ी बहुत चाल होनी चाहिए। अगर रॉड के अंदर बिल्कुल भी चाल नहीं होगी ना तो ये जल्दी खराब हो जाएगा, तो थोड़ी बहुत चाल होनी चाहिए इसके अंदर। चलो अब ये पेच लगा देते हैं।
ये हमने इसमें लगा दिया। इसके बाद ये वॉशर लगा के अब इसके अंदर हम इसे डाल देंगे। ये इसके अंदर चला गया और उसके बाद हम ये वाली चीज़ इस पर लगा देंगे। उसके बाद हम ये नई वाली ब्लेड लगाएंगे। ये पुरानी वाली ब्लेड है, ये हम नहीं लगाएंगे। ये ब्लेड भी मिल जाती है, हर चीज़, हर छोटे छोटे पार्ट जो है मिल जाते हैं मार्केट के अंदर अगर ढूंढने जाओगे तो। ये देखिए, ये मैंने इसमें लगा दिया। अब इसे पैक कर देते हैं और फिर चला के देखते हैं। अब इसके अंदर के सारे पेच हम कस देंगे। तो ये हमने कस दिया इसके अंदर। अब इसके ऊपर ये स्विच लगा देते हैं। ये स्विच के ऊपर ये वाला स्विच लगा देते हैं। इसके बाद हम इसे यहाँ से अंदर डाल देते हैं, पुश कर देते हैं। ये हमने इसमें लगा दिया, थोड़ा सा इसको और दबाना पड़ेगा। तो ये हमने स्विच भी लगा दिया और उसके बाद अब ये वाली वायर को लगा देते हैं और उसके बाद ये कवर लगा देते हैं इसका ऊपर का। उसके बाद यहाँ पे पेच लगा देते हैं इसका। तो ये हो गई हमारी हैंड ग्राइंडर तैयार। और ये यहाँ से थोड़ा सा लूज है क्योंकि यहाँ का जो ब्रैकेट है वो टूट गया है। तो उसके लिए तो हम कुछ नहीं कर सकते, बस यहाँ या तो फेविक्विक लगा के चिपका दे या फिर टेप लगा दे इसके लिए। तो इसके लिए तो यही इलाज है। और देखिए, अब मैं आपको इसे चला के दिखाता हूँ। ये देखिए, इसकी जो आवाज़ है वो खत्म हो चुकी है। तो दोस्तों, देखा आपने कि किस तरह से हमने इसे ठीक किया और ये शाफ्ट जो है यहाँ से बदल दी। तो देखिए, कोई भी चीज हो, कोई भी पार्ट हो, कोई भी अप्लायंसेस हो, हर किसी के स्पेयर पार्ट मिलते हैं। और मैं बहुत जल्द कोशिश करने वाला हूं कि आपको हर अप्लायंसेस का, हर एक मिक्सी, ग्राइंडर वगैरह सबके जो है स्पेयर पार्ट हमारी वेबसाइट पे आपको अवेलेबल करवा के दूं। तो ये छोटे छोटे पार्ट, ये छोटी छोटी चीजें जो है आपको हर चीज जो है हमारी वेबसाइट पे भी मिलेगी। और बहुत जल्द आपको जो है आपके आसपास के मार्केट के बारे में भी बताऊंगा, आपके स्टेट के मार्केट के बारे में भी बताऊंगा कि आप कौन सी जगह जाकर के ये स्पेयर पार्ट ले सकते हैं आपके आसपास के मार्केट। तो उसके लिए तो आपको जो है अरोड़ा जी व्लॉग चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, लिंक नीचे दे रखी है। तो उसी पे हम वो वीडियो डालने वाले हैं। और कोई भी नहीं चाहता कि कंपनी की चीज जो है हम फेंक दें खराब होने के बाद में। तो ये कस्टमर के घर पे जाने के लिए रेडी है, तो इसे मैं बाद में देके आऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा। तो प्लीज वीडियो को कर दीजिए लाइक, वीडियो को कर दीजिए शेयर, और चैनल पे नए तो नीचे लाल बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिए। जब भी नया वीडियो डालेंगे तो हर वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। तो थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में। हमेशा अपना और अपनों का ख्याल रखिए। ऑलवेज कीप स्माइलिंग। जय हिंद।